हेलो गाइस, वेलकम बैक टू फूड एंड फ्लेवर शोभा। आज मैं आपको बनाना सिखाऊंगी बहुत ही इंटरेस्टिंग रेसिपी। नाम है बाउल पिज़्ज़ा। तो आप वीडियो को एंड तक देखें, मुझे ज़रूर बताएं कि कैसा लग रहा है। आप देख सकते हैं कितना डिलीशियस बना है। सो गाइस, बाउल पिज़्ज़ा बनाने के लिए हम लोग को बहुत ही कम चीज़ें यूज़ होती है और बहुत ही टेस्टी बनता है। तो हम लोग को मैदा, ऑयल, मिक्स्ड हर्ब्स, सॉल्ट एज़ पर टेस्ट, बेकिंग सोडा, बेकिंग पाउडर एक एक पिंच और वाटर। यहाँ हम लोग ने डाल लिया 4 टेबल स्पून ऑफ मैदा। नेक्स्ट हम लोग इसमें डालेंगे 2 टेबल स्पून ऑफ दही। नेक्स्ट हम लोग इसमें डालेंगे 1 टेबल स्पून ऑफ ऑयल। नेक्स्ट हम लोग इसमें डालेंगे थोड़े से मिक्स्ड हर्ब्स। फिर हम लोग इसमें डालेंगे अ पिंच ऑफ बेकिंग सोडा एंड अ पिंच ऑफ बेकिंग पाउडर। पिंच ऑफ बेकिंग सोडा एंड अ पिंच ऑफ बेकिंग पाउडर। बेकिंग पाउडर में थोड़ा सा ज़्यादा डालेंगे, ज़्यादा नहीं डालेंगे वरना कड़वा हो जाएगा। नेक्स्ट हम लोग इसमें डालेंगे सॉल्ट एज पर द टेस्ट और वाटर से हम लोग इसे अच्छे से मिला लेंगे। वाटर डाल के हम लोग को इसे इवनली मिला लेना है। हम लोग वाटर डाल के इसे अच्छे से मिक्स करेंगे, इवनली मिक्स करते जाना है और उसका फाइन पेस्ट बनाना है। तो हम लोग को इसे अच्छे से मिलाएंगे। आप देख सकते हैं वीडियो में कि हम लोग इसे मिलाएंगे जब तक ये एकदम डो वाली कंसिस्टेंसी में ना आ जाए। इसे बहुत ज़्यादा पतला नहीं करना है, बहुत ज़्यादा हार्ड नहीं करना है, सॉफ्ट डो बनाना है हम लोग को। तो आप थोड़ा धीमे धीमे करके पानी डालिए, एक बार में ज़्यादा पानी मत डालिएगा। गाइस, हम लोग का डो बन के एकदम अच्छे से रेडी हो चुका है। आप देख ही सकते हैं कितनी स्मूथ कंसिस्टेंसी आ चुकी है। थोड़ा सा वाटर हम लोग इसमें और डालेंगे, इसे अच्छे से मिलाएंगे, फिर 1 मिनट के लिए डालेंगे हम लोग इसे माइक्रोवेव। सो गाइस, अब हम लोग इन दोनों बाउल्स को रखेंगे अवन में फॉर 1 मिनट, जिससे इसका बेस है वो एकदम अच्छे से बन के रेडी हो जाए। तो हम लोग इसे 1 मिनट के करेंगे माइक्रोवेव। सो गाइस, हम लोग के जो बेसेस है काफ़ी अच्छे से बाहर आ चुके हैं निकल के और बहुत ही फ्लफ़ी बन गए हैं। आप देख सकते हैं कितने अच्छे से फूल गए। अब हम लोग इस पर लगा रहे हैं पिज़्ज़ा सॉस। आप चाहे तो आप नॉर्मल टमाटो सॉस भी लगा सकते हो, चिली सॉस का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके बाद हम दोनों के दोनों हम लोग ने टॉपिंग्स अच्छे से रेडी कर दिए। अब हम लोग इसके ऊपर थोड़ा सा डालेंगे पिज़्ज़ा मिक्स। आप चाहे तो आप ऑरिगेनो का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, टोटली आपके ऊपर है। और इसके डालने के बाद हम लोग सबसे फेवरेट पार्ट डालेंगे, बच्चों का फेवरेट, पिज़्ज़ा में जो डलती है चीज़। तो काफ़ी इसे चीज़ी बनाने के लिए हम इसमें डालेंगे, सिर्फ इसमें डालेंगे ढेर सारा चीज़। सो गाइस, हम लोगों ने काफ़ी अच्छी तरीके से स्टफ्ड कर दी है पूरी चीज़। आप देख ही सकते कितनी टेस्टी लग रही है। बिल्कुल इसी तरीके से जब ये चीज़ मेल्ट होगी तो और भी अच्छी लगी। तो अब हम लोग सबसे फेवरेट पार्ट करेंगे, जिसमें आपका थोड़ा सा क्रिएटिव चीज़ काम आएगी, करेंगे हम लोग इसमें टॉपिंग्स डालेंगे। यहाँ पे हम लोग ने कॉर्न, अनियंस, टोमेटोज़ एंड कैप्सिकम की टॉपिंग करी है। अगर आप चाहे तो आप ऑलिव्स भी डाल सकते हैं, जैलपिनोस भी डाल सकते हैं, जो भी आपकी फेवरेट टॉपिंग्स हो वो डाल सकते हैं। आप प्लेन इसे रख सकते हैं, आप इसे चीज़ बर्स्ट बना सकते हैं। टोटल आपके ऊपर, आपको अपनी क्रिएटिविटी कैसे दिखानी हो। हम लोग यहाँ पे 3 तरीके की यहाँ पे चीज़ें हम लोगों ने टॉपिंग्स ऐड कर दी है। गाइज़, अब हम लोग इसे डालेंगे माइक्रोवेव में। इट्स ऑल रेडी और आप देख सकते हैं कितनी सुंदर लग रहा है। सो गाइज़, माइक्रोवेव में आप जितने वाट्स का होता है उतना आप एक एक बार चेक कर लीजिएगा, क्योंकि मेरा वाट अलग और आपका भी अलग हो सकता है। तो यहाँ पे हम लोग ने एक अपना बाउल पिज़्ज़ा डाला है और उसको 1 मिनट के लिए सेट कर देंगे। और जब तक पूरी चीज़ मेल्ट नहीं हो जाती हम लोग को इसको अवन में ही रखने रहना है। तो हम लोग ने यहाँ पे इसका 1 मिनट का टाइमर सेट कर दिया और हम लोग का पहला बाउल एकदम रेडी हो जाएगा। सो गाइज़, आप देख सकते हैं कितना चीज़ें और कितना अच्छा लग रहा है जब ये आ गया। नेक्स्ट हम लोग इसके सेकेंड बाउल के साथ भी सेम करेंगे। सो गाइज़, लास्ट में हम लोग ने दोनों बाउल्स कर लिए। हम लोग इसके ऊपर डाल रहे हैं थोड़ा सा पिज़्ज़ा हर्ब्स एंड पिज़्ज़ा सीजनिंग एंड इट्स यमी गाइज़। आप देख सकते हैं कितना डिलीशियस लग रहा है और बहुत ही टेस्टी भी बना है। सो गाइज़, हियर कम्स टू एंड ऑफ अ वीडियो। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलें। बेल आइकन क्लिक कीजिए। बहुत न्यू रेसिपी है और आप लोग को ज़रूर पसंद आएगी। सो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।